Good afternoon, everyone. Today we'll be talking on the computer languages. सभी को वेलकम है. शुरू करने से पहले हम समझ लेते हैं लैंग्वेज क्या होता है और लैंग्वेज को क्या आवश्यक है, जरूरी क्या है लैंग्वेज का. Why we needed language? Okay. So on your screen you can see here I have written some big picture. Like you can see here Java, C, C++, Ruby, Python, R, C+, PHP, JavaScript, all these things are example or different types of languages. Example of different languages. बहुत सारे language का example photo में डाला उधर. Language का काम क्या है? जैसे हम communication में पढ़ते हैं, क्या एक person से दूसरी person को जो message भेजना है, okay, send that to recipient or send that to receiver, whatever the message you are getting, giving, okay. The message should reach very efficiently or very easily so that the person can give the feedback. Okay. So, क्या लक्ष्य है हमारा? जो मोटिव है वो मोटिव दूसरों को समझाना है और दूसरों को समझने के बाद फीडबैक हमको दे, हाँ मेरे को समझ में आया, आई अंडरस्टूड. दैट इज कॉल्ड द प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन. सम अदर क्लास आई विल टॉकिंग ऑन. हियर आल्सो सेम थिंग, वी आर टॉकिंग टू माई सिस्टम और लैपटॉप और कंप्यूटर्स. माई लैंग्वेज इज डिफरेंट एंड लैपटॉप लैंग्वेज इज डिफरेंट. So here, if you see here, the human being and here the computer, in between one link is there. Okay, that is called as language. क्या बोलते हैं उसको? Language बोला जाता है. Different languages are there as the generations are going, increasing or improving. The language also getting and change. So the getting changing of the language is known as the development of languages or the generations of languages. Like last class we discussed different types of computers. When the generation getting changed, you shouldn't get confused. Confused मत नहीं होना है कि generation of computers is different, generation of languages is different. That's why I'm bringing this is into two classes. Last class discussed the computer level and today we'll be talking on language. Okay. Now देखते क्या, जैसे human being का language है बहुत high quality का और computer का language है बहुत low quality का. ठीक है, जैसे मैं बंगाली हूँ, आई कैन अंडरस्टैंड बंगाली वेरी इजीली और हिंदी, संस्कृत, ऑल दिस लैंग्वेज आई कैन अंडरस्टैंड बिकॉज आई रीड ऑल दिस थिंग्स, सो इजीली आई कैन अंडरस्टैंड. इफ एनी पर्सन इज कमिंग फ्रॉम सम ऑन द साउथ इंडिया, इफ यू स्पीक इन मलयाली और तमिल, आई कैन नॉट अंडरस्टैंड बिकॉज माई मैशिन, माई बॉडी, माई ब्रेन मैशिन ओंट एक्सेप्ट दैट. ओके, सो दैट पर्पज वॉट हैपन, सम interpreter or some in between some person should be there who can change, translator should be there who can change that language so that I can understand. ठीक है, जैसे हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं तो पैसा होना चाहिए. तो इधर काम क्या कर रहा है, वैसे ही जो हम ह्यूमन बींग है, हम कुछ हाई लेवल का लैंग्वेज बोल रहे हैं, उसको मशीन को समझ में आना चाहिए. वो समझने आने के लिए क्या है, हमको एक लैंग्वेज यूज करना पड़ेगा. ओके, बहुत सारे लैंग्वेज बात करने जाएंगे. ठीक है, तो दिस इज द मेन पर्पस ऑफ लैंग्वेज, व्हाई वी शुड नीड लैंग्वेज इन कंप्यूटर. ओके, चलो आगे देखते हैं. एंड द मेन थिंग इज दैट व्हाई वी शुड नीड लैंग्वेज टू पुट ए प्रोग्राम, टू पुट ए प्रोग्राम. ओके, वी विल मेक सम प्रोग्राम. फॉर एग्जांपल आई एम टाइपिंग हियर 1+1. ओके, इट इज माय वर्क, आई नो दिस लैंग्वेज, और आई कैन राइट हियर लाइक अनिमा, ओके, और राहुल I am typing here, but I can understand that letters, but the system machine cannot understand. To understand that we should have some specific language so that we can put our program. Okay, what program I meant, that can be put inside the system. So putting the system program into the system, that's why we need language. इसलिए हमको language चाहिए, language हमारा जो program है उसको input कर सके. ठीक है, तो आगे देखते हैं क्या है. Now that only thing here, the programming language. Let's understand what is programming language. Okay, programming language is a notations. Notation होता है एक किसी भी एक letters का, जैसे हो जाता है A V I A C, all this comes under notations. Design to connect instruction to a machine or a computer. ये सब कुछ चीज को design किया जाता है. जैसे हमारा जो instruction है, मैं कोई instruction दे रहा हूँ कि I am going, if I type that, the computer should reply very quickly, quick, fast. For that purpose, some processor must be there. That language known as the processing language. So what is going on? Here the user is there.
हेयर कमीटर इज देयर टू लिंक इज वेरी क्विकली इजिली दिस इज नीडेड दिस इज कॉल एज द लिंकर कॉम्प्लायर और यू विल बी टॉकिंग लेटर ऑन हाउ दैट इज कॉल्ड द लिंकर और लैंग्वेज ओके दिस इज अ थिंग सो टू डिजाइन डिजाइन किस लिए किया गया है टू कनेक्ट उसको लगाने के लिए बनाने के लिए जोड़ने के लिए क्या जोड़ने के लिए इंस्ट्रक्शन और टू ए मैशीन मैशीन को सब कुछ समझ में नहीं आता मैशीन ये ह्यूमन बींग वेरी इंटेलिजेंट सो मैशीन कैन नॉट अंडरस्टैंड दैट लैंग्वेज सो दैट पर्पस सो दैट इसीलिए क्या होता है हमको अपना लैंग्वेज उसको समझाना पड़ता है तो हमको लो लैंग्वेज में आना पड़ता है हम नहीं आते हमको लो लैंग्वेज समझ में नहीं आता है और कंप्यूटर को हाई लैंग्वेज नहीं आता है तो इसके लिए किया जाता है हम इन बिटवीन कुछ प्रोसेसर लगा देते हैं प्रोसेसिंग ठीक है डिफरेंट टाइप्स ऑफ लैंग्वेजेस ऑल दिस थिंग विल बी टॉकिंग और कंप्लायर जो होता है असेंबलर जो होता है और लैंग्वेज को कट करके और छोटा बना के स्लो बना के और लो बना के हमारा जो मैशीन लैंग्वेज है उस पर पुट ऑन कर देते हैं ठीक है देखेंगे क्या बोला जाता है इधर कंट्रोल द परफॉर्मेंस ऑफ ए मैशीन टू ए एल्गोरिथम क्या कहता है जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो एक मैशीन जो है कंप्यूटर जो है उसका जो एल्गोरिथम है उसको मेंटेन करता है एल्गोरिथम मतलब आप पकड़ सकते हो एब्स्ट्रैक्ट ऑफ ए थॉट एब्स्ट्रैक्ट ऑफ द थॉट ठीक है जो हम सोच रहे हैं जो हम चिंतन कर रहे हैं उसका जो एब्स्ट्रैक्ट होता है एब्स्ट्रैक्ट मतलब छोटा सा जो मेन जिस्ट उसका जो मूल सारांश है उसको बोला जाता है एल्गोरिथम मैथमेटिकल पार्ट है हम किसी और वीडियो में बनाएंगे जरूर दिस इज द एम ऑफ द प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज मे बी हाई लो एनीथिंग नाउ वन की पॉइंट्स हियर द प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कैन बी डिवाइडेड इनटू टू फॉर्म्स वन इज कॉल्ड सिंटैक्स एंड सेकंडली नोन एज द सिमेंटिक्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हियर आई विल कीप लगा देता हूँ आई क्यू इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रिमेंबर सिंटैक्स क्या होता है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के दो भाग में विभक्त किया जाता है भाग किया जाता है डिवाइड किया जाता है सिंटैक्स एंड सिमेंटिक्स सिंटैक्स मतलब होता है जो जैसे सेट ऑफ रूल्स होता है प्रोग्राम है दिस इज वन प्रोग्राम माई कंप्यूटर आई हैव गिवन सम सेट ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस ओके सो रूल्स ओके हाउ टू परफॉर्म हाउ टू फंक्शन हाउ टू लुक दिस हाउ टू राइट एवरीथिंग कम्स अंडर रूल्स एंड रेगुलेशन सो रूल्स को बोला जाता है क्या सिंटैक्स पूछा जा सकता है सवाल आपको दे कैन आस्क क्वेश्चंस ओके व्हाट इज सिंटैक्स ओके सो द सेट ऑफ रूल्स उनको याद में होना चाहिए और सिमेंटिक्स क्या होता है द सेट ऑफ सॉरी सेट ऑफ मीनिंग ओके जो भी हम टाइप किए हैं जो भी हम लिखे हैं उसका मीनिंग क्या है इधर तो हम बना दिए कुछ रूल्स जैसे लिखना स्टेप बाय स्टेप एक रूल से ठीक है ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर एक रूल से ठीक है और रूल्स क्या मेंटेन कौन मेंटेन करता है सिंटैक्स जी द लैंग्वेज एंड हाउ द ग्रामेटिकल पार्ट द मीनिंग और द ग्रामेटिकल पार्ट दैट इज रिलेटेड ग्रामेटिकल पार्ट दिस ऑल्सो टेल एज ग्रामेटिकल ओके दैट इज नोन एज द सिमेंटिक और द सेट ऑफ मीनिंग समझ आया पूछा जा सकता है सवाल जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उसमें से जो सेट ऑफ मीनिंग उसको क्या बोला जाता है तो आपको आंसर होगा आपका सिमेंटिक्स और जो सेट ऑफ रूल्स उसको बोला जाता है यार सिंटैक्स ठीक है चलो आगे देखते हैं प्लीज मेक द पॉइंट्स अदरवाइज यू वोंट गेट एनी पॉइंट ठीक है लिखते जाओ नोट करते जाओ अब देखते हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज दो तरह का होता है टू टाइप्स वन इज कॉल्ड हियर द लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एंड हाई लेवल ओके लो लेवल मतलब जो हमको समझ में नहीं आता है ओनली मशीन को समझ में आता है मशीन मतलब कंप्यूटर को सिस्टम को हाई लेवल मतलब व्हाट वी कैन अंडरस्टैंड ओनली नो अदर वी मीन्स ह्यूमन बीइंग नाउ अंडर लो लेवल लैंग्वेज व्हाट आर द थिंग्स कम्स मशीन लैंग्वेज असेंबली लैंग्वेज हाई लेवल लैंग्वेज में क्या क्या आता है द प्रोसीजर ओरिएंटेड लैंग्वेज ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज ह्यूमन रिजेंबलिंग लैंग्वेज एंड नेचुरल लैंग्वेज ठीक है दिस इज द एब्रिवेशन आई हैव रिटन एब्रिवेशन में लिखा हूँ वन जी मीन्स फर्स्ट जनरेशन ऑफ लैंग्वेज अब लिख लीजिए जर फर्स्ट सॉरी जनरेशन फर्स्ट जनरेशन ऑफ लैंग्वेज इसका फुल फॉर्म है ठीक है दिस इज कॉल्ड एज सेकेंड जनरेशन ऑफ लैंग्वेज थर्ड जनरेशन लैंग्वेज थर्ड जनरेशन लैंग्वेज फोर्थ जनरेशन एंड फिफ्थ जनरेशन आई हैव रिटन जस्ट एब्रिवेशन यू शुड नो दिस Now let's understand one by one the machine language, what is machine language, then assembly and so on.
ठीक है। नाउ फर्स्ट द फर्स्ट वन इज कॉल्ड, पहला जो है मशीन लैंग्वेज है। हम देखते हैं ये पहला जमाने में, मतलब फर्स्ट जनरेशन जो था, जब मैं कंप्यूटर पे फर्स्ट इंट्रोडक्शन क्लास कर रहा था, सेकंड क्लास जो था हमारा, उसमें भी मैं बात किया हूँ इस लैंग्वेज का, ठीक है, जो जनरेशन ऑफ कंप्यूटर में, उसमें मैं लिखा था। क्या बोला जा रही था, दिस काइंड ऑफ लैंग्वेज मशीन लैंग्वेज इज स्ट्रिंगिंग ऑफ बाइनरी नंबर्स। नाउ व्हाट इज बाइनरी नंबर्स, यू आई थिंक यू हर्ड बाइनरी, डेसिमल, ओके, ऑक्टो, हेक्सा, ऑल दिस। सो बाइनरी नंबर्स, एंड बाइनरी नंबर इज 0 एंड 1, ओके, 0 एंड 1। आई थिंक एग्जाम दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन आस्क, कन्वर्ट फ्रॉम बाइनरी टू डेसिमल, डेसिमल टू बाइनरी, लाइक दिस, शायद आपने देखा होगा, ओके, इसको हम दो से डिवाइडेड करते हैं, ऐसा था रूल्स, ठीक, बाद में बात करेंगे जब मैथमेटिकल पार्ट में जाएंगे। तो अभी क्या है, जो मैकेनिकल सॉरी मशीन लैंग्वेज जो है वो फर्स्ट किस पे डिपेंड करता है, बाइनरी डिजिट पे, जो है 0 1 में है, नो अदर लैंग्वेज, नो 9 5 6 7, नो, ओनली 0 एंड 1, ओके, एंड दिस इज द ओनली वन लैंग्वेज व्हाट द प्रोसेसर ऑफ कंप्यूटर कैन अंडरस्टैंड। कंप्यूटर मीन्स द प्रोसेसर ऑफ दिस सिस्टम कैन क्लीनली इजिली कैन अंडरस्टैंड, वी कैन नॉट अंडरस्टैंड, दैट्स वाई। फॉर एग्जाम्पल लाइक इफ आई गिव यू सम सेट ऑफ नेम, 10 नेम्स आर देयर, यू नीड टू बाय हर विद इन 10 मिनट्स, यू कैन बाय हर इजिली, नो डाउट, बिकॉज आवर ह्यूमन ब्रेन इज हाई लेवल लैंग्वेज, वी कैन अंडरस्टैंड इजिली। बट इफ आई गिव द 10 मोबाइल नंबर्स, 10% मोबाइल नंबर्स देयर, यू कैन नॉट बाय हर, बिकॉज ह्यूमन ब्रेन इज नॉट मेड फॉर टू बाय हर द नंबर्स, दैट्स वाई इन हिस्ट्री एग्जाम और एनी अदर कैलकुलेशन, बट वी कैन नॉट रिमेंबर इजिली। सो बिग बिग कैलकुलेट पर्पज वी यूज वॉट, कंप्यूटर, टू रिमेंबर द नेम वी यूज आवर सेल्फ, ओके। सो दैट्स वाई टू अंडरस्टैंड द नंबर, बिकॉज हियर द मशीन लैंग्वेज इज इन नंबर ओनली, 0 एंड 1, सो यू कैन सी आई गिवन वन फोटो हियर, एवरीवेयर इज 0 0 0 1 0 1 0 0 1, सो ए पर्सन इज वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, ओके। इफ द लैंग्वेज इज द 0 1 मे बी इन 100 नंबर्स, 100 सद देयर, देन यू कैन अंडरस्टैंड लाइक 50 0 और 50 1, ओके, 50 0 आर देयर एंड 50 1 आर देयर, और 40 60, व्हाटएवर, यू कैन अंडरस्टैंड, बट व्हेन इट इज इन लाख करोड़, यू कैन नॉट अंडरस्टैंड दैट। सो दैट पर्पस द मशीन लैंग्वेज इज वेरी वेरी यूजफुल, दैट्स व्हाई इट्स स्टैंडिंग हियर, इट्स ओनली द लैंग्वेज व्हिच प्रोसेस द डायरेक्टली अंडरस्टैंड, व्हिच वन, दिस इज द व्हाट इज कॉल्ड, दिस इज द वन लैंग्वेज व्हिच कैन अंडरस्टैंड बाय वेरी इजीली, सिस्टम को जो समझ में आता है वेरी इजीली, ठीक है, मशीन को, मतलब कंप्यूटर को। एंड दिस मशीन लैंग्वेज हैज एन मेरिट्स, मेरिट्स क्या है इसमें, वेरी फास्ट एक्सिक्यूशन स्पीड, रिमेंबर, वेरी फास्ट, बिकॉज इट्स नो नीड टू ट्रांसलेट अगेन फर्दर, इफ यू गिव अ इंस्ट्रक्शन हाई लैंग्वेज, फॉर एग्जाम्पल हियर, इट विल ट्रांसफर इन टू लो, सो इट टेक्स लॉन्ग टाइम, ओके, बट इफ यू गिव एनी लैंग्वेज, एनी कोडिंग और एनी अदर प्रोसेस इन लो लैंग्वेज इट सेल्फ, देन इट विल बी वेरी क्विक एंड फास्ट द आउटपुट, दैट इज कॉल्ड एज हियर द एक्सिक्यूशंस, दैट विल बी वेरी क्विकली, दैट्स व्हाई इट्स मेड वेरी फास्ट, ओके। इफ यू टेल मी एनीथिंग इन बंगाली और संस्कृत, इंग्लिश और एनी अदर माई हिंदी, आई कैन अंडरस्टैंड वेरी इजिली, बट इफ यू यूज कनाडा और मलयाली, आई कैन नॉट अंडरस्टैंड वेरी क्विकली, बिकॉज माई सिस्टम पर्पज दिस इज नॉट मेंट, सम पर्सन शुड बी देयर टू ट्रांसलेट दैट, देन ओनली आई कैन अंडरस्टैंड। सो इन बिटवीन इट व्हाट हैपन, इट टेक्स लॉन्ग टाइम टू ट्रांसलेट टू ऑल दिस थिंग्स, दैट्स व्हाई द इफ द पर्सन ऑलरेडी अंडरस्टैंड कनाडा और एनी अदर लैंग्वेज, ही कैन अंडरस्टैंड वेरी क्विकली, time will get saved. Here also, the machine will understand this language. So if you use this language, machine language, it will be very easy to understand, to out give the output very fast. And it's efficient use of primary memory. जो primary memory है हमारा, primary को क्या बोला जाता है? RAM. ठीक है? RAM का बहुत अच्छा use होता है इसमें. कैसे? जो data ज़्यादा process नहीं करना पड़ता है. Process के लिए बहुत कम data ज़रूरत होता है. Because language already written in machine. मशीनरी लैंग्वेज, सो डाटा को ज़्यादा रखना नहीं पड़ता, स्टोरेज नहीं करना पड़ता है. अगर हम किसी भी इंफॉर्मेशन को, प्रोसेस को, जब हम हाई लेवल पे देते हैं, हाई टू लो पे जाएगा, उसके बाद वो आउटपुट करेगा, तो इधर भी डाटा कंज्यूम हो रहा है आपका, स्टोरेज ले रहा है, इधर भी स्टोरेज ले रहा है, इधर भी स्टोरेज ले रहा है. सो तीनों जगह पर, इन थ्री प्लेसेस देयर कंज्यूमिंग द स्टोरेज. बट इन केस ऑफ इफ यू गिव द डायरेक्टली इंफॉर्मेशन और प्रोसेस इन लो लेवल, मशीन लेवल, सो व्हाट विल हैपन,
short data, short storage needed. So that's why here the only all primary storage. Primary storage means only RAM is needed. Okay. No need to go for ROM. Okay. I think your mobile also having the RAM. RAM will be 4 GB, 5 GB, 6 GB also. But ROM you can put your wish. Limitation will be 32 GB, 16 GB, 64 whatever. Okay. So here if you do not put your out any memory chip also, you can work with this. So that's going to explain here. It will use fully the primary memory. These are the plus point. Okay. Now if you see the difficulty or the demerits here, difficult to find the errors and debug. Okay, find the errors, because error can be find out by ourselves, human being only. System cannot find out because it's machine only. If you give instruction, then only. But if we do not understand the error what is there, then the debugging means finding the error. Debugging means finding the error and correcting it. Okay, remember, finding the error and correcting. It's called debugging. Okay, so that can only be possible. Okay, that is one mistake is there. Mistake means demerits is there, and it can be used by expert only, who is very expert in hardware, means machine language specialist. He only can use. Everyone cannot. Okay, so these are the features things we need to understand regarding the machine language. ठीक है, समझ आया ना सबको? चलो, यार important points है, ये है IQ डाल देता हूँ इधर IQ. ओके, बाइनरी डिजिट में जो आता है आपका नंबर 01 एंड ऑल, एंड हियर द प्राइमरी मेमोरी, दिस इज आल्सो आईक्यू आई विल कीप हियर, प्राइमरी मेमोरी रिलेटेड एंड वेरी फर्स्ट एक्सक्यूजन्स इन दिस लैंग्वेज. ठीक है, एंड डिबगिंग आल्सो वेरी डिफिकल्ट, जैसे दिख रहा है इधर एरर दिखाई नहीं जा रहा है. वो यूज कर रहा है एक लेंस का, फिर भी दिख नहीं रहा है. लेंस मतलब वेरी हाई लेवल सॉफ्टवेयर, स्टिल आल्सो कैन नॉट अंडरस्टैंड. ओके, चलो. Now, the second one very very important, this is called as the assembly language. If you see here, it comes under second generation. I already discussed during the computer generation, second generation, this is. Now, this also known as the low level language. Okay, this also known as the low level language. The machine language also comes under low level as well as assembly language. Because, क्यों? The programmer requires the detailed knowledge of hardware specifications. So that programmer who is doing programming, for example, I am doing some program, I should have the detailed knowledge or deep knowledge regarding the hardware. Okay, otherwise, without knowing the hardware, if I know the software yet anywhere, I cannot get success into this. Okay, because I should be very expert in this. And assemblers are there, they will translate into the machine language. For example, if I type here something, this is human language. Okay, now this is machine language. In between, the assembler or compiler will be there, those who will translate my language to the system. Then only we can understand, because machine can only understand the system, or the computer can understand on the machine language. Whatever the language you are giving, you may give in the form of assembly language, you may give in the form of the oriental language, object oriented, or you may give the language in the form of NLP, natural language processing. In that sense, computer first they will translate into machine language, then only they will give the output. Okay, and who is creating the balance in between a human being and the machine language, machine and human? That is assembler or compiler. Okay, dekhte hain, the program is converted into the machine code by assembler. See, the program, whatever the programs you are giving, even though it's you are giving assembly language program, that also has to be translated in the form of machine language by the help of assembler. Assembler ko jo sahayata se, usko kis mein translate karna hai? Machine language mein translate karna hai. Usko matlab assembly language ko. Theek hai? To aapko yaad bhi hona chahiye. Ab bhale hi ab de rahe ho assembly language mein ek data input kar rahe ho. Theek hai? Machine language mein usko transfer hona hi hai, must. डायरेक्टली वो अगर जा नहीं सकता, डायरेक्टली कैन नॉट, तो उसको लिंक कौन बना रहा है? उस दोनों में लिंक बना रहा है असेंबलर और कंप्लायर. ठीक है, चलो. रिजल्टिंग प्रोग्राम इज रेफर्ड टू एज एन ऑब्जेक्ट कोड. सी, रिजल्टिंग प्रोग्राम इज नोन एज ऑब्जेक्ट कोड. रिजल्ट, व्हाट यू आर पुटिंग इनसाइड दैट इज कॉल्ड एज द सोर्स कोड. सी, आई रिटन हियर आल्सो,
known as the source code, what you are putting here, and what in the form of a result, that is called as the object code. Okay, question puche ja sakta hai. Object code is the input or output. So it will be object code known as the output in assembly language, and source code is the input in assembly language. So isko abhi aap yaad kar lijiye. For example, I brought one picture here. See, the picture of the assembly language, it looks like this. MOV, EXX, EVX, MOV, all these things will come. C, V also sometimes comes, all these things. Okay, and it will be converted into machine language. See, only 0101000001. Then only it can give the output. Okay, otherwise it cannot possible. And who is creating the making balance or creating link between those two? That's called assembler or linker. Compiler also issue. Okay, so whatever the language you are giving, high language, low language, any language, Java, Python, anything, it will be converted at the end. Machine language mein convert hona hai usko by the help of these two, and these two can be run by very high hardware specialist who is explained hardware. Okay, hardware means not software, hardware. That person should be strong in hardware, then only he can do that work. Okay, sawal pucha ja sakta hai ki agar assembly language ko machine language mein transfer karne ke liye kiska help hona chahiye aur kaun help karta, who helps to translate or to change the or exchange the assembly language to machine language. To aapka answer banega assembler, linker or compiler. Theek hai, yaad rakhiye. Chalo aage dekhte hain. Ab dekhte hain jo pehle do hum dekh chuke hain, matlab assembly language aur machine language comes under low level. Now dekhte hain little bit high level of language jo aaya hamara second generation mein hi. Ye bhi tha असेंबली भी सेकेंड जनरेशन में था, उसके बाद जो आया हमारा ए हाई लेवल वो भी सेकेंड जनरेशन में आया. ठीक है, पूछा जा सकता है आपसे सवाल अरेंज लाइक टेबल नंबर वन, टेबल नंबर बी. इस तरफ आपको लैंग्वेज का नाम दे दिया जाएगा, लैंग्वेज नेम. इस तरफ आपको दे दिया जाएगा उसका जनरेशन नेम. ठीक है, जैसे बोल जाएगा असेंबली लैंग्वेज कहाँ पर आया था, कौन से जनरेशन में, तो आपको लिखना है क्या सेकेंड जनरेशन में, तो वैसा कुछ दे सकते हैं. तो प्लीज नोट इट. Let's understand here, this language, high level language, is human language, like English words, like A, B, D, E, F, all these things will be there. Human language, what we can understand. If a person name written in a code, like 2, 4, 6, like this, we cannot buy it. But it's written in a name, like letters, English letters or any other letters, we can understand very easily. That's why human language is, or the, it's called as English-like language. Okay, and here the mathematical notation will be used. Mathematical notations, for example, plus, minus, adding. Sorry, I should use this for adding, subtractions. Okay, plus and the multiplications, all these things will be used. Dividations, all the mathematical notations, these are known as. And this level language is easier to learn, obviously. This kind of language is a little bit easier than any other languages, obviously. And machine language cannot be understood very easily because we cannot understand. Okay, and this language is very easy to learn. Okay, easier to maintain free from errors. It is easy, very easy, easy to maintain free from the errors, because if error happen anything suddenly, you can do that debugging. Debugging means find out the error and corrections of that. So if it is possible, you can do very easy because you know the high level language. And why you know it is human language. ठीक है, now one more very key point sir is telling here, एक चीज बोला जा रहा है क्या, high level language is converted into machine language by the help of translator and compiler. Very very important, IQ. okay, जो high level language है उसको किससे, जो कौन translate करता है उसको change करता है, एक है translator और दूसरा है compiler. Now how it happen? For example, I am typing on this screen, on my keyboard, and screen visible. Like I want additions, addition of 2, 4, 6. Okay. The interpreter, I think you can see the screen. Interpreter, what he work? Sorry, I did one mistake here. Okay, if you write here,
द लैंग्वेज बाय ट्रांसलेटर, ऑल्सो ट्रांसलेटर अनदर नेम इज कॉल्ड इंटरप्रेटर. इंटरप्रेटर ठीक है, सही है. इंटरप्रेटर जो लैंग्वेज को इंटरप्रेट करता है, हिंदी से इंग्लिश, इंग्लिश से हिंदी, जो भी है. ठीक है, सो यह क्या बोला जा रहा है कि इधर हम अगर मैं चाहता हूँ कुछ टाइप करूँ, ऐड करूँ, एडिंग करूँ, प्लस करूँ, योग करूँ, उसका क्या 2, 4, 6 का, ठीक है, तो उसको स्टेप बाय स्टेप करने वाला. 2 + 4 + 6 टोटल कितना हुआ 12, सही हो ना, क्या करो 12. तो स्टेप बाय स्टेप, वन स्टेप, सेकेंड स्टेप, थर्ड स्टेप, कौन करेगा ऐसे स्टेप बाय स्टेप, उसको बोला जाता है इंटरप्रेटर, स्टेप बाय स्टेप करने वाला. ठीक है, अगर सवाल पूछा जा सकता स्टेप बाय स्टेप चेंजिंग ऑफ द लैंग्वेज हाई टू लो स्टेप बाय स्टेप हु डज, द राइट आंसर शुड बी कौन करता है स्टेप बाय स्टेप लैंग्वेज को ट्रांसलेट, उसका आंसर होगा आपका इंटरप्रेटर. ठीक है, और दूसरी ओर क्या देखते हैं हम, अदर साइड, इन अदर हैंड, द कंप्लायर व्हाट इट डज, इट विल डू टुगेदर, नो यू डोंट डू लाइक 2 + 4 + 6, नो टुगेदर इट विल डू 2, 4, 6, यस इट्स 12. ठीक है, दैट्स व्हाई नाउअडेज वी यूज मोर कंप्लायर, बिकॉज द कैलकुलेशन विल गो वेरी फास्ट क्विकली. ओके, दोज टाइम इफ यू कम टू द सेकेंड जनरेशन, थर्ड जनरेशन, मेनली दैट टाइम दे यूज दिस काइंड ऑफ थिंग्स इंटरप्रेटर, बिकॉज इट विल वर्क वेरी स्लोली, स्लोली, स्टेप बाई स्टेप. दैट टाइम टेक्नोलॉजी वॉज वेरी स्लो. Nowadays we need, nowadays we're developing different types of new language also, definitely. But up to certain extents, old office and all corporations office, they use still this is, which one? This compiler. Samajh aaya shayad hoga aapko. So interpreter, step by step kam karta hai, first step, second step, third, fourth, aur jo compiler hai, ek shaath mein karta hai. Theek hai? Together. Chalo. Now, ab dekh lete hai kya bola ja raha hai. The protocol oriented language, protocol, कब आया था? थर्ड जनरेशन. ठीक है, क्या बोला है, प्रोटोकॉल इज ए मेथोडोलॉजी, एक मेथड होगा. मेथड मतलब जैसे हम पढ़ते हैं रिसर्च मेथोडोलॉजी, उसमें क्या था, स्टेप बाय स्टेप हम जाते हैं. पहले आपको क्या करना पड़ता है, जो प्रॉब्लम है उसका डिफाइन द प्रॉब्लम करना पड़ता है, फिर आपको रिव्यू लिटरेचर करना पड़ता है, वैसे स्टेप बाय स्टेप चलता है. ठीक है, एट देन आपको सबमिट करना पड़ता है. तो स्टेप बाय स्टेप इन दी वन मेथड, रिसर्च मेथड, हियर ऑल्सो यू नीड टू फॉलो सम स्टेप्स. ओके, सो द ऑर्डर ऑफ दिस स्टेप्स यू शुड, व्हाई यू शुड फॉलो दिस स्टेप्स, टू रीच अ डिजायर आउटकम. आपको स्टेप बाय स्टेप काम करना पड़ता है, तभी आपको डिजायर आउटकम मिलने वाला है. फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैं कुछ ऐड करना चाहता हूँ, जैसे 2 + 2 = 4 होता है. ठीक है, अगर मैं 2 + 2 ओनली टाइप कर दूंगा तो 4 आएगा नहीं. ओके, फॉर ओन काम इफ आई यूज दिस लैंग्वेज इन माई सिस्टम, दिस लैंग्वेज मीन्स प्रोटोकॉल ओरिएंटेड, द फुल प्रोटोकॉल मस्ट बी देयर. फॉर एग्जाम्पल, आई थिंक यू नो द ग्राउंड कमांड्स विल बी देयर, यू हैव टू पुट द फुल डिटेल्स ऑफ दैट लाइक दिस, लाइक यू हैव टू पुट द फुल डिटेल्स लाइक दिस, सम सिंबल विल बी देयर, देन ओनली इट विल गिव द आउटपुट लाइक 4. ठीक है, सो फुल, इफ यू गिव द फुल प्रोटोकॉल मीन्स स्टेप बाय स्टेप एवरीथिंग, then only it will give the output. Nowadays we are using very less, we don't use this thing because it time consuming, it will eat your time, consume your time. So you use some object oriented or NLP, now modern Python or Ruby, all this language we use for the first work purpose, quick processing purpose. ठीक है, processing मतलब क्या होता है, जैसे the function of the system, it depends on the processing or the processor. Okay, and processor is depends on the language, which language you are giving. If you give the old language, machine language, it will process quickly, but you won't understand. But if you give the some other language, NLP and all these things, new language or natural language, you can see that things as it is. If you type here A or B, it will be visible on your screen that I am typing. This is, if you type here A, screen will be visible A. So naturally you can see, I'll be talking on last, when I will talking on natural, that part. So here what happened, you need, क्या चाहिए आपको, जो सब कुछ चाहिए इधर, जो step by step जो order है उसको follow करना चाहिए, तभी आपको जो desire outcome है तभी आएगा, नहीं तो नहीं आएगा. तो इधर आपको 4 लाने के लिए, if you want to get the 4 as a outcome, you should put all these things, run commands, then only 4 will come, otherwise you don't. Okay, in this language. Then the logic and the procedures of a problem to be solved. Here, जो logic है, जो problem है, वही solve किया जा सकता है इसमें mainly.
लॉजिक, अगर आप चाहते हो कुछ पैराग्राफ लिखना और अदर कुछ स्टोरी वगैरह, वेरी लेस यूजफुल दिस प्रोग्राम, दिस लैंग्वेज. सो वट वी कैन यूज डिफरेंट टाइप्स ऑफ लॉजिक्स एंड प्रोसीजर. ओके, प्रॉब्लम ओरिएंटेड, दैट ओनली यू गेट द सॉल्यूशंस. तब हमको सॉल्यूशन मिल सकता है. लॉजिक जो गणितिक, जो मैथमेटिकल है, गणित रिलेटेड जो भी टेक्निकल पार्ट है, तो उसको यूज किया जाते हैं. एग्जाम्पल क्या गया है उसका, प्रोटोकॉल का, प्रोटोकॉल ओरिएंटेड लैंग्वेज का एग्जाम्पल है पास्कल, कोबॉल, सी, फर्टन, रटन. ऑलरेडी डिस्कस ऑल दिस थिंग्स इन ड्यूरिंग दी लास्ट क्लास. कोबॉल जो बिजनेस के लिए बनाया गया था, फर्स्ट बिजनेस लैंग्वेज, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज. सी, ओके, सी इज नोन एज दी, आई थिंक आई डिस्कस लास्ट क्लास, मदर ऑफ ऑल लैंग्वेज, मदर ऑफ ऑल लैंग्वेज. लास्ट टाइम शायद डिस्कस भी किया था, मदर ऑफ ऑल लैंग्वेज जो डिस्कवर किया था किसने, डेनिस. मेरा नाम तो स्पेलिंग याद नहीं है, डेनिस रिची, स्पेलिंग यू जस्ट सी, आई कैन रिमेम्बर स्पेलिंग सम, द नेम इज डेनिस रिची हु फाउंडेड दिस सी. सो मदर ऑफ ऑल लैंग्वेज, बेस्ड ऑन सी ओनली सी प्लस प्लस ऑल अदर लैंग्वेज डेवलप. फोर्टन ऑल्सो फर्स्ट साइंटिफिक लैंग्वेज, ये भी पूछा जा सकता है. ठीक, आई क्यू में डाल देता हूँ उधर, आई क्यू, फर्स्ट साइंटिफिक लैंग्वेज इज फोर्टन, फर्स्ट बिजनेस लैंग्वेज इज कोबॉल, ऑल दिस थिंग्स. ठीक है, चलो आगे चलते हैं. नाउ अब देखते हैं ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड, इट विल बी बेस्ड ऑन द ऑब्जेक्ट, नॉट सब्जेक्ट और नॉट एनी अदर ऑब्जेक्ट. ऑलरेडी डिस्कस व्हाट द सोर्स, व्हाट इज कॉल्ड सोर्स ऑब्जेक्ट. सो ऑब्जेक्ट मीन्स ऑब्जेक्ट इज स्टैंड फॉर द आउटकम, ओके, एंड द सोर्स, सोर्स इज द इनपुट, इट्स आउटपुट. To take output and input, so object is related to the output. How? The based on the concept of objects. Objects already discussed when I was talking about this here. Output something, yes. See, object code. When I was discussing object codes, means this is the output. See, already written here output, and input means for the source code what you are putting. Okay, so same way here, the object code means. This will be related to the what you are putting inside data. Like this is the computer, you are putting data from outside. So here input is A, means the output must be A. More and less, the environment will be same inside and outside. That's the concept here, based on the concept of objects, object oriented. Okay, and different types of data and codes will be there. Different types of data we can use and code. For example, here the best, this is based on the OPP. Yes, you can write here OPPS concept. Some other class already explaining what is OPPS concept. It's a big under Java. Okay, so ये बहुत बड़ा concept है. OPPS means, but for example, you just understand now at present, like object oriented programming languages. ठीक है, सवाल भी पूछा जा सकता है exam में. OPS का, O double OPS का full form. तो उसका नाम क्या होगा? Object oriented programming, programming languages. ठीक है, याद कर लेना. एग्जाम्पल देख लेते हैं, सी प्लस प्लस, जावा, पाइथन, ऑल दिस आर एग्जाम्पल ऑफ द ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज. जब कब आया था? थर्ड जनरेशन में. ठीक है, अभी भी पाइथन पे बहुत काम चल रहा है. यू कैन सी एवरीवेयर द पाइथन लर्निंग सेंटर, Java Learning Center. No here written Machine Learning Center or the Machine Language Learning Center or Assembly Language Center. No, only Python and Java, because it's very easy to communicate with system or computer. So we can get the output very easily, quickly. ठीक है, याद करते जाओ. Now, the fourth one is called as, the next one is called as the in, under the fourth generation, that is Human Resembling Language. Human resembling means it looks like a human language only. How? It's a normal sentence. They are very easy to understand. Normal sentence. When the fourth generation came, means almost it was like 1975, that range. So it's our technology developed so much. So it's easy to understand, that is. And most four generations are used access in database to protect the data. Like I discussed
yesterday Data company was there, like Orkid, sorry, just told here. Yes, Oracle, not Orkid. Yes, Oracle is a company. They are the database company. Okay, they are protecting data, sharing the data. So all maintenance is there. Okay, so that is telling here the 4G's 4 generation they are using for the access the database, to maintain the database, to use the database. Okay, पूछा जा सकता सवाल जो database पे based on कौन सा language है, तो आपका आंसर बन जाएगा IQ में डाल देता हूँ, इधर आंसर होगा human readable language जो 4 generation में आया था. ठीक है, example क्या है, SQL, Perl, PHP, Python, Ruby. Okay, so this thing we are working here, Ruby nowadays, Python also somewhat working, developing options of that. So these are the example of human readable language. So आपको see, आपको याद नहीं करना है all these things, पर थोड़ा देख के जाना है. ठीक है, क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जा सकता है जैसे मैं IQ में लगाया ऐसा. अब देखते हैं हमारा लास्ट जो है नेचुरल लैंग्वेज, और ये आया था फर्स्ट फिफ्थ जनरेशन में. फिफ्थ जनरेशन मतलब अब सोच सकते हो कि 1985 के बाद, उसके बाद जो भी चल रहा है अभी भी चल रहा है, 90 ऑल्सो समटाइम्स बुक्स 1990 ऑल्सो. सो क्या बोला जा रहा है, इट्स स्टिल इन डेवलपिंग प्रोसेस, स्टिल वी आर डेवलपिंग. ओके, इफ यू सी इन आवर कंट्री ऑल्सो वी आर द मोबाइल ऑल्सो इन फोर्थ जनरेशन 4G. नाउ वी आर डेवलपिंग फॉर द 5G एंड ऑल दिस 5G टेक्नोलॉजी, बिकॉज आवर कंट्री इज इन डेवलपिंग स्टेज, इंडिया एंड ऑल. इफ यू गो टू USA, चाइना, ऑल दिस थिंग्स ऑलरेडी डेवलप. ओके, so how our prime minister made the developing India or the digitalized India, so we are growing in that way. So what is telling here, still it's developed in the developing stage 5G, and it looks like a normal sentence. Okay, looks like, for example, I am coming. Okay, simple, you can understand that normal language, it will be visible and easy to program. Obviously easy to program because system also can understand and we also can understand. See what is happening, system can understand means we develop that capacity. Before, system used to understand only machine language, now we develop in certain stage the system also can understand it's very easily, because that language capacity had improved. Okay, nowadays that's why we are developing all this thing like ultra scale, because IC will be used, ultra scale IC during the this fifth generation, I think I did discuss. Okay, ULIC, ultra scale, large, this kind of things I discussed during the generations. Now it's visible tool, it will be visible, that language will be visible to you, whatever you are typing. Like if you type here on your pad, it can be visible on screen very easily. So it's visual tools. Before, in fourth generation, third generation, it was not there, that's why it was very difficult to debug. Debug means find out the error. Here if you see any mistake is there, you can easily, you can go there, or you can type here control F, then finding options comes and you can search there. Okay, so it's visible tool. And communication techniques, it's a visible, easily communication techniques, which on natural language, natural language. So we are working now at present NLP, natural language processing. Okay, ye bhi pucha ja sakta hai full form, so you should know this also, natural language, language processing. ठीक है, आपको याद में होना चाहिए. एंड द प्रोग्राम्स डिजाइन यूजिंग 5G, यस, लैंग्वेज. दिस प्रोग्राम वी आर यूजिंग फॉर द 5G लैंग्वेज, एंड मेनली इट्स बेस्ड ऑन द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. रिमेंबर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, AI, दिस इज द एरा ऑफ AI. हियर वेयर हैपन, व्हाट हैपनिंग, जो हम जो है, हम क्या मशीन को, हमारा जो लैंग्वेज है उसको समझा रहे हैं, जिसको बोला जाता है क्या, मैसिंग लर्निंग, ML, मैसिंग लर्निंग. जो हमारा सोच है, हमारा जो थिंकिंग है, थॉट प्रोसेस है, वो हम एक सिस्टम को समझा रहे हैं. जैसे इसका वेरी गुड एग्जाम्पल इज सोफिया, जो रोबोट है. ठीक है, जो हम जो करते हैं, खाना पीना, बोलना, जो भी सोचना है उसको समझा दे रहे हैं, तो उसको बोलते हैं मैसिंग लर्निंग. सो क्या है, जो भी चीज़ है बहुत ईजी हो गया है. जब आपको कुछ शॉपिंग में जाना पड़ेगा, लाना पड़ेगा, आपको टाइम सेव होगा, तब भेज दोगे उसको, करेगा आपको. सो व्हाट हैपन, ड्यूरिंग द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एरा, मशीन लर्निंग एरा,
वी आर सेविंग आवर टाइम, इट इज वेरी गुड, दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड प्रोग्राम डिजाइन फॉर द फिफ्थ जनरेशन. ओके, एंड द मेन इंपॉर्टेंट पार्ट इज दैट इट्स मोर इंटरेक्टिव एंड इंटरेस्टिंग, बिकॉज नाउ इट इज एवरीवन बिकम द लेजी एंड लेजी. इफ यू सी इन द व्यू ऑफ आवर हेल्थ, इट्स वेरी बैड. ऑब्वियसली आई एम ए योगा स्टूडेंट, सो इन द व्यू ऑफ योगा, इफ आई से दिस काइंड ऑफ इनोवेशन इज एक्चुअली वन साइड इज वेरी बैड और अदर साइड इज गुड. How we should use this thing, that depends on that. If you use technology in a good way, it's very good. But if you use in a bad way, it's very, very bad. It will harm. Nowadays, you can know the corona and everything. So what is going on here? The interactivity will be very good because you won't get bored while doing work 5-6 hours on software and your computer. You won't get bored. Interactive. And it will be very interesting because everything will become new and new always. An example of that, आपका जो क्या बोलते हैं उदाहरण है नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग का जो प्रोलॉग है और मर्क्यूरी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन. इधर मैं आईक्यू भी डाल देता हूँ उसको. ठीक है, पूछा जा सकता है द एग्जांपल ऑफ नेचुरल लैंग्वेज इज ABCD, तो आपको बोलना है क्या, प्रोलॉग और मर्क्यूरी. ठीक है, शायद आपको समझ में आया होगा. सब खत्म हो गया क्या, देख लेते हम तो कर लिया सब हो गया सर. ठीक है, अगर आपको कुछ कुछ भी हो, कोई भी डाउट हो, तो मेरे को कमेंट करना और मेरे जो मेल आईडी दिया है उस पर कॉन्टेक्ट करना. ठीक है, तो ये मेरा प्रोफाइल है, अमिय दास मेरा नाम है, और हम पेपर 1 जो ICT के लिए स्टार्ट किए हैं, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे पीपल एंड एनवायरनमेंट, बाद में हायर एजुकेशन, उसके बाद में रिसर्च वगैरह देखेंगे. और आप अगर पेपर 2 पढ़ना चाहते हो, इस चैनल पर जाओ योगा थी, लाइक कॉमेंट एंड शेयर एंड सब्सक्राइब, जो कि योगा के लिए बना हुआ है. तो इफ हैव एनी डाउट क्वेरी एनी अदर अंडरस्टैंडिंग, इफ यू नो एनी मोर नॉलेज रिगार्डिंग दी कंप्यूटर और एनी योगा रिलेटेड, यू कैन रीच इन टू दिस विजिट दिस साइट. ओके, ठीक है, मैं इधर बात करने वाला हूँ जो भी ICT से रिलेटेड है. मैं कंप्यूटर एप्लीकेशन में नहीं जा रहा हूँ जो सेकेंड पेपर में है कंप्यूटर स्टूडेंट्स के लिए. नो, ओनली रिलेटेड टू ICT दैट विल बी टॉकिंग, बिकॉज दिस इज मेनली ऑन फॉर फर्स्ट पेपर ICT. ठीक है, चलो आज मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में. Take care. Bye-bye.